दोस्तों, अगर आपको सर्दियों में तुरंत पानी गर्म चाहिए तो हम लेके आए हैं हैवेल्स का एक बहुत बढ़िया 1.2 लीटर का इलेक्ट्रिक केटल। इसमें आप चाय बना सकते हैं, कॉफ़ी बना सकते हैं, ग्रीन टी बना सकते हैं, इंस्टेंट पानी गर्म कर सकते हैं। ये बहुत ही झटके से काम करती है, 1250 वाट के साथ में वर्क करती है। इसका एलिमेंट बहुत ही बढ़िया है, इसके बॉडी मटेरियल काफ़ी अच्छा है। ब्रांड की तरफ से 2 साल की इसकी फुल्ली वारंटी आती है और काफ़ी अच्छा है। 1.2 लीटर की कैपेसिटी के साथ में वर्क करती है। और दोस्तों, इसमें ओरेटिंग प्रोटेक्शन मिलता है। फ्लिपकार्ट का लिंक दोस्तों कोने में है।